आखिर क्यों ये माँ इसको देखकर अपने चेहरे को छुपाने लगती है। दरअसल ये लोग यहाँ से गुजर रहे होते हैं, तभी ये लड़की यहाँ से सब्जी लेने की सोचती है। फिर ये लड़का इस लेडी से एक थैला मांगता है और सब्जियों को इसके अंदर डालने लगता है। फिर ये बंदा इस सब्जी का रेट पूछता है। उसके बाद ये नोटिस करता है कि इस लेडी ने अपने चेहरे को छुपा रखा है। फिर ये बंदा इस लेडी को उठाता है और इनसे पूछता है कि अपना चेहरा क्यों छुपा रखा है। लेकिन ये लेडी कोई और नहीं बल्कि इस बंदे की माँ होती है। फिर ये लड़की इस लड़के से पूछती है कि ये कौन है, तो ये लड़का बताता है कि ये मेरी माँ है। उसके बाद ये लड़की इस लड़के को कहती है कि तुम्हारी माँ ये सब करती है, और ये लड़की इससे ब्रेकअप करके यहाँ से चली जाती है। यह लड़की ने सही किया, कमेंट में जरूर बताइएगा।